फिर ये पादवृत्तासन, ऐसे पूरी गोलाई में यूं घुमाना। और ये सच्ची बात है कि जब वेट कम हो जाता है तो अपने आप वात कम हो जाता है, मेरा अनुभव बता रहा हूँ मैं आपको। तो इसमें उपवास करा देते हम 3 दिन तक, केवल और केवल उसको खाने के लिए एलोवेरा, गिलोय, पारिजात, निर्गुंडी, सहजने का रस, ये मेरा प्रयोग है पिछले 5 साल का, बड़े रूप में मैंने करवाया इसका। और अब मेरे पास यहाँ वात रोगी थोक में आते हैं, चाहे उसमें सामान्य वात रोग है, चाहे अर्थराइटिस, रोमेटॉइड अर्थराइटिस है, ऑस्टियोपेनिया, ऑस्टियोपोरोसिस है, हड्डियों का घनत्व, बोन डेंसिटी कम हो गई है। ये 3 अभ्यास ऐसे लेट करके, उल्टे लेट करके 2 अभ्यास है वेट के लिए। एक अभ्यास है भुजंगासन, दूसरा अभ्यास है सर्वासन, ये भी बड़े अच्छे ही हो, ऐसे और फिर ये ऐसे और फिर ये ऐसे, ये और 2 अभ्यास 3 अभ्यास बैठ करके ये। और देखो मेथी का पानी पिए और अंकुरित मेथी खाएं। ये मेथी खाली पेट लहसुन का भी प्रयोग बड़ा ज़बरदस्त है। ये मेथी जब खाते हैं ना खाली पेट, अब अंकुरित होने पर ना ये कड़वी नहीं लगती, बड़ी टेस्टी लगती है।